घने जंगल के पास बसा था एक शांत सा गांव, सोनापुर। दिन में ये गांव बिल्कुल साधारण लगता था। बच्चे गलियों में खेलते, बुजुर्ग चौपाल पर बैठकर बातें करते और खेतों से हंसी खुशी की आवाजें आती रहती। लेकिन जैसे ही सूरज ढलता, सब कुछ बदल जाता। रात होते ही जंगल से अजीब सी आवाजें आने लगती। घर घर, धप धप। हवा अचानक ठंडी हो जाती, पेड़ों की परछाइयां हिलने लगतीं और गांव में सन्नाटा छा जाता। लोग फुसफुसाकर कहते, जंगल में कोई जिन रहता है। कोई कहता उसने चमकती आंखें देखी हैं, तो कोई कहता रात में पेड़ अपने आप हिलते हैं। डर इतना बढ़ गया कि सूरज ढलते ही कोई भी जंगल के पास नहीं जाता था। गांव में एक लड़का था, अर्जुन। वो बहादुर था लेकिन जिद्दी भी। उसे लगता था कि हर रहस्य के पीछे कोई ना कोई सच्चाई होती है। एक रात अर्जुन ने फैसला कर लिया, आज मैं खुद देखूंगा कि जंगल में क्या है। हाथ में टॉर्च लेकर वो चुपचाप जंगल की ओर बढ़ा। हर कदम के साथ उसका दिल तेज तेज धड़कने लगा। पत्ते सरसराए, टहनियां टूटी और तभी अंधेरे में दो लाल आंखें चमकी। अर्जुन की सांस अटक गई, हवा जैसे रुक सी गई। पीछे से एक भारी गूंजती आवाज आई, वापस चले जाओ। ये आवाज किसी इंसान की नहीं थी। झाड़ियों से धीरे धीरे धुएं जैसा एक साया उभरा। उसका शरीर धुंध से बना था, कद बहुत ऊंचा और आंखों में अजीब सी रोशनी। अर्जुन डर गया लेकिन भागा नहीं। तभी जिन ने कहा, डरो मत अर्जुन, मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। अर्जुन हैरान रह गया, तुम मेरा नाम कैसे जानते हो? जिन ने गहरी सांस ली, मैं इस जंगल का रक्षक जिन हूं। सदियों से यहां रहता आया हूं। जब भी कोई लालच में पेड़ काटता है, जानवरों को सताता है या जंगल को नुकसान पहुंचाता है, मैं जाग जाता हूं। अचानक दूर से आवाज आई, टक टक टक, कुल्हाड़ी चलने की। जिन की आंखें और तेज चमकने लगी, हवा घूमने लगी, पेड़ जोर जोर से हिलने लगे। अब तुम्हें यहां से जाना होगा, जिन ने गंभीर स्वर में कहा। अर्जुन दौड़कर गांव की ओर लौट गया। अगली सुबह गांव वाले उठे तो देखा जंगल बिल्कुल शांत था, लेकिन जंगल के बाहर कई कुल्हाड़ियां पड़ी थीं और जमीन पर गहरे जलते से पंजों के निशान। उस दिन के बाद किसी ने भी जंगल में पेड़ काटने की हिम्मत नहीं की। अर्जुन ने सबको सच बताया। लोग समझ गए कि जिसे वे डर समझते थे, वो असल में उनका रक्षक था। और आज भी जब रात में तेज हवा चलती है और पेड़ सरसराते हैं, तो सोनापुर के लोग कहते हैं, चिंता मत करो, जंगल का जिन जाग रहा है।